राजा जनक की यज्ञशाला जानकी के स्वयंवर के अनुरूप सजाई गई है। शुभ घड़ी जानकर राजा जनक ने सीता को यज्ञस्थल पर बुला भेजा। सब मंचन ते मंचु एक, सुंदर बिसद विशाल, मुनि समेत दो बंधु तहाँ बैठा रे महिपाल। प्रभु ही देखी सब नृप ही हारे, जनु राकेश उदय भय तारे। असी प्रतीति सबके मन माही, राम चाप तो रब सक नाही। बिनु भंजे हूँ भव धनुष विसारा, मेली ही सिय राम उर्माला। अस विचारी गवनहु घर भाई, जसु प्रताप बलु तेजु गवाई। बिहसे अपर भूप सुनि बानी, जे अविवेक अंध अभिमानी। तोरे हूँ धनुषु ब्याहु अवगाहा, बिनु तोरे को कुंवरी बियाहा। एक बार कालऊ किन हो, सियहित समर जितब हम सो। यह सुनी अवर महिप मुस्काने, धर्मशील हरि भगत सयाने। सिय बियाह बिराम, गर्भ दूरी करी नृपन के। जीति कोसक संग्राम, दशरथ के रन बाखुरे। व्यर्थ मरहु जनि गाल बजाई, मन मोदक निकि भूख बुताई। सिख हमारी सुनी परम पुनीता, जगदम्बा जानहु जिय सीता। जगत पिता रघुपति ही विचारी, भरी लोचन छबिले गुनिहारी। सुंदर सुखद सकल गुण राशि, ए दो बंधु शंभु उर्वासी। सुधा समुद्र समीप बिहाई, मृग जलु निरख मरहु कत धाई। करहु जाई जा कहूँ जोई भावा, हम तो आजु जन्म फलु पावा। अस कहीं भले भूप अनुरागे,
रूप अनूप बिलोकन लागे। देख ही सुर नभ चढ़े विमाना, बरस ही सुमन करही कल गाना। जानि सुअवसरु सिय तब, पठई जनक बोलाई। चतुर सखी सुंदर सकल, सादर चले लवाई। सिय शोभा नहीं जाई बखानी, जगदम्बिका रूप गुण खानी। उपमा सकल मोहे लघु लागी, प्राकृत नारी अंग अनुरागी। सिय बरनियते उपमा देई, कुक भी कहाई अजसु को ले। जो पट तरियती य समसिया, जग असी जुबती कहाँ कमनिया। गिरा मुखर तन अरर भवानी, रति अति दुखित अतनुपति जानी। विश्वारुणी बंधु प्रिय जेहि, कहिय रमा सम किमि वैदेही। जो छवि सुधा पयो निधि होई, परम रूपमय कच्छपु सोई। शोभा रजु मंदरु सिंगारु, मथे पानी पंकज निज मारु। एहि विधि उपजै लक्ष्य जब, सुंदरता सुख मूल। तदपि सकोच समेत कवि, कहहि सिय समतुल। चली संग लै सखी सयानी, गावत गीत मनोहर बानी। सोहनवल तनु सुंदर सारी, जगत जननी अतुलित छवि भारी। भूषण सकल सुदेश सुहाए, अंग अंग रचि सखिन बनाए। रंग भूमि जब सिय पगुधारी, देखि रूप मोहे नर नारी। राजर्षि जनक की यज्ञशाला, जहां सीता जी का स्वयंवर आयोजित है। सभी राजे महाराजे अपनी सुंदरतम वेशभूषा धारण किए बैठे हैं। रंगभूमि में जनक सुता का प्रवेश होते ही देवताओं ने हर्षित होकर नगाड़े बजाए। पुष्प वर्षा करती अप्सराएं गाने लगीं। चकित चितवन से सीता जी ने श्री राम को देखा, किंतु गुरुजनों तथा उपस्थित अतिथि समाज को देखकर वो सकुचा गईं। श्री राम की मोहिनी छवि हृदय में बसाकर वो लाज छुपाने हेतु सखियों को देखने लगी।
श्री राम तथा सीता का युगल मनोहारी रूप देखकर उपस्थित जन समुदाय मन ही मन विधाता से प्रार्थना करने लगा कि वो महाराज जनक को प्रेरणा दें कि वो अपना प्राण त्याग कर सीता जी का विवाह श्री राम से कर दें। वृंदावली गाते हुए भाटों ने महाराज जनक के प्रण को वाणी दी। इस भरी सभा में शिव के कठोर धनुष को जो भी तोड़ेगा सीता जी उसी का वरण करेंगी। प्रण सुनकर उपस्थित राजा एक क्षण को ललचाई दृष्टि से सीता जी का सुंदर रूप निहारते हैं, किंतु दूसरे क्षण उनकी दृष्टि मानो शिव जी के धनुष को तौलने लगती है। तमक कर वो धनुष को पकड़ते हैं, किंतु जब वो टस से मस नहीं होता तो लजाकर वापस चले जाते हैं। हर्षि सुरन दुंदुभि बजाई, बरषि प्रसून अपछरा गाई। पानी सरोज सोह जयमाला, अवचट चितये सकल भुआला। चकित चित राम ही चाहा, भय मोह बस सब नर नाहा। मुनि समीप देखे दो भाई, लगे ललकी लोचन निधि पाई। गुरुजन लाज समाज बड़, देखी सिया सकुचानी। लागे बिलोकन सखिन तन, रघुवीर ही उर आनी। राम रूप अरु सिय छवि देखे, नर नारी परिहरी निमेखे। सोच ही सकल कहत सकुचाही, विधि सन विनय करही मन माही। हर विधि बेगी जनक जड़ताई, मति हमारी असी देहि सुहाई। बिनु विचार पनु तजि नर नाहु, सिय राम करे विबाहु। जग भल कहे भाव सब काहू, हठ कीन्हे अंतहु उरदाहु। एहि लालसा मगन सब लोग, बरु सावरो जान के जोगु। तब बंदी जनक बुलाए, बिरदावली कहत चली आए। कह नृपु जाई कहु पन मोरा, चले भाट हिय हर्षु न थोरा। बोले बंदी बचन बर,
सुनहु सकल महिपाल, पन विदेह कर कहि हम, भुजा उठाए विशाल। नृप भुज बलु बिधु शिव धनु राहु, गरुव कठोर विदित सब काहू। रावनु बानु महाभट भारे, देखि सरासन गवहि सिधारे। सोई पुरारी को दंडु कठोरा, राज समाज आजु जोई तोरा। त्रिभुवन जय समेत वैदेही, बिनय विचार परई हठितेही। सुनिपन सकल भूप भिलाशे, भटमानी अतिशय मन माखे। परिकर बांधी उठे अकुलाई, चले इष्ट देवन सिर नाई। तमकिता कित शिव धनु धरहि, उठई न कोटि भांति बलु करहि। जिनके कछु विचारु मन माही, चाप समीप महीपन जाहि। तमकि धरहि धनु मूढ़ नृप, उठई न चलहि लजाय। मनहु पाई भट बाहुबलु, अधिक अधिक गरुआई। राजा जनक की यज्ञशाला में अपने को वीर तथा पराक्रमी समझने वाले राजे महाराजे शिव के धनुष को करोड़ों प्रकार से उठाने की चेष्टा कर असफल लज्जित हो अपने अपने स्थान पर वापस जा चुके हैं। तब 10,000 राजाओं ने एक साथ धनुष उठाने की चेष्टा की, किंतु शिव का धनुष है जिसे उठाना तो दूर, वे उसे तनिक डिगा भी नहीं सके। एक एक कर सभी वीर तथा पराक्रमी राजे महाराजे अपनी कीर्ति और वीरता गंवाकर उसी प्रकार उपहास के पात्र बन गए, जैसे वैराग्य बिना सन्यासी हंसी का पात्र बन जाता है। राजा जनक के मन में संशय पैदा हुआ, क्यों उन्होंने ऐसा प्रण ठाना जिसे सुनकर न केवल द्वीप द्वीप के राजा आए, वरन मनुष्य रूप धारण कर देवता तथा दैत्य भी उपस्थित तो हुए, किंतु धनुष तोड़कर सीता के हाथों जयमाल पहनने वाले को विधाता ने मानो रचा ही नहीं। धनुष पर प्रत्यंचा चढ़ाकर उसे तोड़ना तो दूर, कोई भूमि पर ही उसे हिला भी नहीं सका। जनक जी की अकुलाहट नैराश्य में परिणत हो गई। ब्रह्मा ने सीता के ललाट में विवाह शायद लिखा ही नहीं। राजा जनक के निराशा भरे वचन सुनकर उपस्थित समाज तो खिन्न हुआ, किंतु लक्ष्मण की भ्रिकुटी तन गई, होठ फड़कने लगे और क्रोध से आंखें लाल हो आईं। यदि उन्हें राम की आज्ञा मिले तो वो धरती को गेंद के समान उछालकर कच्चे घड़े की भांति फोड़ दें। फिर इस पुराने धनुष की तो बिसात ही क्या है। भूप सहस 10 एक ही बारा, लगे उठावन टरई नटारा। डगई न शंभु सरासनु कैसे,
गामी बचन सती मनु जैसे। सब नृप भय जोगुपहासी, जैसे बिनु विराग सन्यासी। कीरति विजय वीरता भारी, चले चाप कर बरबस हारी। श्रीहत भय हारी हिय राजा, बैठे निज निज जाई समाजा। नृप न बिलो की जनकु अकुलाने, बोले बचन रोष जनुसाने। दीप दीप के भूपति नाना, आए सुनी हम जो पन उठाना। देव दनुज धरी मनुज शरीरा, विपुल वीर आए रणधीरा। कुंवरी मनोहर विजय बड़ी, कीरति अति कमनीय। पावनिहार बिरंची जनु, रचेउ न धनु दमनीय। कहु काहियहु लाभु न भावा, काहु न शंकर चाप जड़ावा। रहु चढ़ाऊ बतोरब भाई, तिलु भरी भूमि न सके छड़ाई। अब जनि को माखै भट मानी, वीर विहीन मही मैं जानी। तजहु आस निज निज गृह जाहु, लिखान विधि देहि विबाहु। सुकृतु जाई जो पनु परिहरऊ, कुंवरी कुवारी रहऊ का करऊं। जो जन तेऊ बिनु भट भुबि भाई, तो पनु करी हो तेऊ न हसाई। जनक बचन सुनी सब नर नारी, देख जान की भय दुखारी। माखे लखनु कुटिल भई भाव है, रत पट पर कत नयन रिसो है। कही न सकत रघुबीर डर, लगे बचन जनुबान। नाई राम पद कमल सिरु, बोले गिरा प्रमाण। रघुबंसी नमहु जहाँ को होई, तिहि समाज अस कहई न कोई।
कही जनक जसी अनुचित बानी, विद्यमान रघुकुल मनि जानी। सुनहु भानुकुल पंकज भानु, कहूँ सुभाव न कछु अभिमानु। जो तुम्हारी अनुशासन पावो, कंदुक इव ब्रह्मांड उठावो। काचे घट जिमि डारो फोरी, सकऊं मेरु मूलक जिमि तोरी। तब प्रताप महिमा भगवाना, कोपा पुरो पिनाक पुराना। नाथ जानियस आयसु होऊ, कौतुक करो बिलो कियसो। कमल नाल जिमि चाप चढ़ावो, जो जन सत प्रमाण ले धावो। राजा जनक के धनुष यज्ञ में उपस्थित सहस्रों राजाओं से भी जब शिव का धनुष टस से मस ना हुआ, तो ऐसा लगा कि जनक जी की मनोहरिणी कन्या का वरण करने वाले की ब्रह्मा ने सृष्टि ही नहीं की। प्राण छोड़ता हूं तो पुण्य जाता है, अतः क्या करूं, कन्या कुंवारी ही रहे। राजा जनक का नैराश्यपूर्ण यह कथन सुनकर लक्ष्मण को क्रोध हो आया। जहां एक भी रघुवंशी होता है, वहां कोई भी ऐसे वचन नहीं बोलता जैसे अनुचित वचन जनक जी ने कहे हैं। श्री राम के चरणों में सिर नवाकर लक्ष्मण बोले, हे प्रभु, यदि आपकी आज्ञा हो तो आपके प्रताप के बल से मैं धनुष को कुकुर मुत्ते की तरह तोड़ दूं। यदि ऐसा ना कर पाया तो फिर कभी धनुष और तरकस को हाथ भी नहीं लगाऊंगा। लक्ष्मण के क्रोध भरे वचन सुनकर पृथ्वी डगमगा उठी, दिक्पाल कांप उठे, किंतु सीता जी के हृदय में हर्ष हुआ और राजा जनक सकुचा गए। श्री राम ने अनुज को शांत होने का संकेत करके अपने पास बिठा लिया। तब मुनि विश्वामित्र ने अत्यंत प्रेम सनी वाणी में कहा, हे राम, उठो, शिव जी का धनुष तोड़कर जनक जी का संताप मिटाओ। छत्रक दंड जिमि तव प्रताप बलनाथ। जौन करो प्रभु पद सपथ, करन धरो धनु भात। लखन सकोप बचन जय बोले, डगमगानी मही दिग्गज डोले। सकल लोग सब भूप डराने, सियहि हर्षु जन कुस कुचाने। गुर रघुपति सब मुनि मन माही, मुदित भय पुनि पुनि पुलकाही। शयनहि रघुपति लखनु नेवारे, प्रेम समेत निकट बैठारे। विश्वामित्र समय शुभ जानी,
बोले अति स्नेहमय बानी। उठहु राम भंजहु भव चापा, मेटहु तात जनक परितापा। सुनि गुरु बचन चरण सिरुनावा, हर्षु विषादु न कछु उर आवा। ठाढ़े भय उठ सहज सुभाए, ठवनि जुबा मृगराजु ल जाए। उदित उदय गिरि मंच पर, रघुबर बाल पतंग। बिकसे संत सरोज सब, हर्षे लोचन भृंग। नृपन केरि आसानी सिनासी, बचन नखत अवलीन प्रकाशी। मानी महिप कुमुद सकुचाने, कपटी भूप उलूक लुकाने। भय बिशोक कोक मुनि देवा, बरिसहि सुमन जनावहि सेवा। गुरपद बंदी सहित अनुरागा, राम मुनिन्ह सन आय सुमागा। सहजहि चले सकल जग स्वामी, मत्त मंजुबर कुंजर गामी। चलत राम सब पुर नर नारी, पुलक पूरी तन भये सुखारी। बंदी पितर सुर सुकृत संभारे, जो कछु पुण्य प्रभाव हमारे। तो शिव धनु मृणाल की नाई, तो रहु राम गणेश गोसाई। राम ही प्रेम समेत लखी, सखिन समीप बोलाय। सीता मातु स्नेह बस, बचन कहई बिलखाई। सखी सब कौतुक देख निहारे, जेऊ कहावत ही तू हमारे। को न बुझाई कहीं गुर पाही, ए बालक असी हठ भली नाही। रावण बाण छुआ नहीं चापा, हारे सकल भूप करी दापा। सो धनुराज कुंवर कर देही, बाल मराल की मंदर लेही। भूप सयानप सकल सिरानी, सखी विधि गति कछु जाति न जानी। बोली चतुर सखी मृदुबानी,
तेजवंत लघु गणिय नरानी। कहाँ कुंभज कहाँ सिंधु अपारा, सोषेउ सुजसु सकल संसारा। रवि मंडल देखत लघु लागा, उदयता सुति भुवन तम भागा। सीता जी की माता के मन में संशय पैदा हुआ कि देखने में सुकुमार बालक राम उस प्रचंड धनुष को कैसे तोड़ सकेंगे। इस पर राम जी के महत्व को जानने वाली एक चतुर सखी ने रानी को समझाया, हे रानी, तेजस्वी व्यक्ति देखने में छोटा हो सकता है, किंतु वो वस्तुतः छोटा नहीं होता। मतवाले गजराज को छोटा सा अंकुश अपने वश में कर लेता है। ब्रह्मा, विष्णु, शिव और सभी देवता जिस मंत्र के वश में हैं, वो भी तो अत्यंत छोटा होता है। इसलिए देवी, संदेह त्याग दीजिए। सखी के वचन सुनकर रानी की उदासी मिट गई और विश्वास बढ़ गया। उधर उसी समय श्री रामचंद्र जी को देखकर सीता जी भयभीत हृदय से विभिन्न देवताओं से विनती करने लगीं। अपने हृदय की बढ़ती व्यग्रता को पहचानकर सीता जी सकुचा गईं और सोचने लगीं कि यदि तन मन वचन से मेरे चित्त की श्री रघुनाथ जी के चरणों में अनुरक्ति है तो वे मुझे अवश्य अपनाएंगे। प्रभु की ओर देखकर सीता जी ने निश्चय कर लिया कि या तो वे श्री राम को ही वरेंगी अथवा स्वयं का अस्तित्व ही समाप्त कर देंगी। मंत्र परम लघु जासु बस, विधि हरिहर सुर सर्ब। महामत गजराज कहूँ, बस कर अंकुश खर्ब। काम कुसुम धनु सायक लीन्हे, सकल भुवन अपने बस कीन्हे। देवी तजिय संसहु हस जानी, भंजब धनुषु राम सुनु रानी। सखी बचन सुनी भय परतीति, मिटा विषाद बढ़ी अति प्रीति। तब राम ही बिलोकी बैठेहि, सभय हृदय बिनवति जेहि तेहि। मन ही मन मनावह कुलानी, होहु प्रसन्न महेश भवानी। करहु सफल आपनी सेवकाई, करिहि तुहरहु चाप गरुआई। गणनायक वरदायक देवा, आजु लगे कीन्हिउ तुअ सेवा। बार बार बिनती सुनि मोरी, करहु चाप गुरु ताति थोरी। देखी देखी रघुवीर तन, सुर मनाव धरि धीर। भरे बिलोचन प्रेम जल,
कावली शरीर। नीके निरखी नयन भरी शोभा, पितुपनु सुमिरी बहुरी मनु क्षोभा। अहह तात दारुनी हठ ठानी, समुझत नहीं कछु लाभ न हानि। सचिव सभय सिख देई न कोई, बुध समाज बड़ अनुचित होई। कह धनु कुली सहु चाहि कठोरा, कह श्यामल मृदुगात किशोरा। विधि के ही भांति धरोर धीरा, सिरस सुमन कन बेधिय हीरा। सकल सभा कैमति भय भोरी, अब मोहि शंभु चाप गति तोरी। निज जड़ता लोगन पर डारी, होहि हरुआ रघुपति निहारी। अति परिताप सिय मन माही, लव निमेष जुग सय सम जाही। प्रभु ही चितई पुनि चितवमहि, राजत लोचन लोल। खेलत मनसि जमीन जुग, जनु विधु मंडल डोल। गिरालिनी मुख पंकज रोकी, प्रगटन लाज निसावलोकी। लोचन जलु रह लोचन कोना, जैसे परम कृपण कर सोना। सकुची व्याकुलता बड़ी जानी, धरि धीरज प्रतीति उरानी। तन मन बचन मोर पनु साचा, रघुपति पद सरोज चितुराचा। तो भगवान सकल उरबासी, करिहि मोहि रघुबर कैदासी। जेहि के जेहि पर सत्य सनेहु, सो तेहि मिलई न कछु संदेहु। प्रभु तन चितई प्रेम तन ठाना, कृपा निधान राम सबु जाना। सियहि बिलोकी तकेउ धनु कैसे, चितव गरुरु लघु ब्यालहि जैसे। राजा जनक की यज्ञशाला में शिव के जिस धनुष को रावण तथा बाणासुर जैसे जगत विजयी वीर हिला तक नहीं सके, उसे खंडित करने के लिए गुरु विश्वामित्र का आदेश पाकर श्री राम उठ खड़े हुए। इधर लक्ष्मण ने अग्रज को धनुष की ओर ताकते देखकर अपने चरणों से ब्रह्मांड को दबाकर दिक्पालों,
कच्छप तथा शेषनाग और वराह को सावधान होकर पृथ्वी को दबाए रहने का आदेश दिया ताकि वो हिलने ना पाए। श्री राम धनुष के निकट पहुंचे। सबका संदेह और अज्ञान, अभिमानी तथा दुष्ट राजाओं का अभिमान, परशुराम के गर्व की क्रूरता, देवताओं की कातरता, सीता जी की सोच, राजा जनक का संशय, सभी मानो शिव जी के धनुष रूपी जलयान पर आकर सवार हो गए। लगा वो राम की भुजाओं के बल का सहारा पाकर भव सागर पार कर जाना चाहते हैं। श्री राम ने गुरु को मन ही मन प्रणाम किया और बड़ी सहजता से धनुष को उठा लिया। उसे उठाते, चढ़ाते और जोर से खींचते हुए किसी ने नहीं देखा कि एक भयंकर नाद के साथ वो 2 खंडों में टूटकर पृथ्वी पर आ गिरा। लखन लखे रघुबंश मणि ताके हर को दंडु पुलकी गात बोले बचन चरण चापे ब्रह्मांडु। कुंजरहु कमठ अहि कोला धरहु धरनि धरि धीर न डोला। राम चहहि शंकर धन तोरा होहु सजग सुनि आय सुमोरा। चाप समीप राम जब आए नर नारी नसुर सुकृत मनाए। सब कर संसौ अरु अज्ञानु मंद महीपन कर अभिमानु। भृगुपति केरि गर्भ गरु आई सुर मुनि बरन केरि कदराई। कर सोचू जनक पछतावा रान न कर दारुण दुख दावा। शंभु चाप बड़ बोहित पाई चढ़े जाई सब शंभु बनाई। राम बाहुबल सिंधु अपारू चहत पारू नहीं को कड़हारू। राम बिलो के लोग सब चित्र लिखे से देखी। चितैसिय कृपायतन जानी बिकल बिसेखी। देखी विपुल विकल वैदेही निमिष विहात कल्प समतेहि। त्रिषित बारी बिनु जो तनु त्यागा मुँह करई का सुधा तड़ागा। का बरखा सब कृषि सुखाने समय चुके पुनि का पछताने। अस जिय जानी जानकी देखी रघुकुल के लखी प्रीति बिसेकी।
रही प्रणाम मन ही मन कीन्हा, अति लाघव उठाए धनु लीन्हा। दम के उदामिनी जिमि जब लयऊ, पुनि नभ धनु मंडल संभयऊ। लेत चढ़ावत खेचत गाड़े, काहू न लखा देख सब ठाड़े। तेहि क्षण राम मध्य धनु तोरा, भरे भुवन धुनि घोर कठोरा। भरे भुवन घोर कठोर रव रवि, बाजी तजी मारगु चले। चिक्करहि दिग्गज डोल मही अहि, कोल कूरुम कलमले। सुर असुर मुनि कर कान दीन्हे, सकल बिकल विचारहि। गोदंड खंडेउ राम तुलसी, जयति बचन उचारहि। शंकर चाप जहाजु, सागरु रघुबर बाहुबलु। बूढ़ सो सकल समाजु, चढ़ा जो प्रथम ही मोह बस। प्रभु दो चाप खंड मही डारे, देखी लोग सब भय सुखारे। कौशिक रूप पयो निधि पावन, प्रेम बार अवगाहु सुहावन। राम रूप राके सुनिहारी, बढ़त बीच पुलकावली भारी। बाजे नभ गह गहे निशाना, देव बधू नाचहि करि गाना। ब्रह्मादिक सुर सिद्ध मुनीसा, प्रभु ही प्रशंस ही देहि असीसा। बरसहि सुमन रंग बहु माला, गावहि किन्नर गीत रसाला। रही भुवन भरी जय जय वाणी, धनुष भंग धुनि जात न जानी। मुदित कहीं जहाँ तहाँ नर नारी, भंजेउ राम शंभु धनु भारी। राजा जनक के धनुष यज्ञ में श्री राम के हाथों शिवजी का कठोर धनुष भंग हो चुका है। सारे ब्रह्मांड में जय जयकार की ध्वनि गूंज रही है। धीर बुद्धि वाले भाट, मागध और सूत लोग श्री राम की कीर्ति का गान कर रहे हैं। झांझ, मृदंग, शंख, शहनाई आदि मंगल वाद्यों का संगीत ढोल और नगाड़ों की ताल पर चारों ओर व्याप्त है। राजा जनक की चिंता दूर हो चुकी है। सखियों समेत रानी अत्यंत हर्षित हैं। दृश्य कुछ ऐसा मानो सूखते धान के खेत को पानी मिल गया है। किंतु धनुष टूट जाने के फलस्वरूप प्रतिस्पर्धा में भाग लेने आए राजे महाराजे इस प्रकार श्रीहीन हो गए हैं, जैसे सूर्य के उदय होते ही दीपक की शोभा समाप्त हो जाती है। उधर जनक नंदिनी सीता रूपी चातकी को मानो स्वाति नक्षत्र का वर्षा जल मिल गया है।
कुल पुरोहित शतानंद जी की आज्ञा पाकर हाथों में जयमाल लिए सखियों के मंगलाचार गायन के साथ सीता बालहंसनी की चाल से श्री राम का वरण करने चलीं। तन में संकोच है, किंतु मन में है परम उत्साह। उन्होंने दोनों हाथों से जयमाल उठाई, किंतु प्रेम विवश होने से वो पहनाई नहीं जाती। हाथों की शोभा ऐसी मानो डंडियों सहित दो कमल चंद्रमा को संकोच रूपी भय के साथ जयमाल पहनाने को उत्सुक हों। बंदी मागध सूत गण विरुद्ध बदहि मति वीर करहि निछावरि लोग सब आय गए धन मनि चीर। हत भय भूप धन टूटे जैसे दिवस दीप छवि छूटे। सिय सुख ही बरनिय कही भांति जनु चात की पाई जलु स्वाति। राम ही लखन बिलोकत कैसे सच ही चकोर किशोर कुजैसे। सतानंद तब आयु सुदीना सीता गमनु राम पै कीना। सखिन मत सिय सोहति कैसे छवि गण मत महाछवि जैसे। कर सरोज जयमाल सुहाई विश्व विजय शोभा जेहि नाई। कर सको चुमन परम उछाहु मूढ़ प्रेम लखी परई न काहू। चतुर सखी रखी कहा
युगल कर माल उठाई, प्रेम विबस पहिराई न जाई। सोहत जनु जुग जलद सनारा, सती सभीन देत जयमाला। गावहि छवि अवलोकी सहेली, सिया जयमाल राम उर्मेली। रघुबर उर जयमाल, देखि देव बरि सही सुमन। सकुचे सकल भुआल, जनु बिलो की रवि कुमुद गना। उर अरु व्योम बाजने बाजे, हर भय मलिन साधु सब राजे। सुर किन्नर नर नाग मुनीसा, जय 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 कहि देहि असीसा। नाचहि गावहि विबुध बधूटी, बार बार कुसुमांजलि छूटी। जहाँ तहाँ विप्र वेद मुनि करही, वंदे वीरतावली उच्चरहि। मही पाताल नाक जसु व्यापा, राम बरी सिय भंज उचापा। करही आरती पुर नर नारी, देहि निछावरि वृत बिसारी। सोहत सिय राम कै जोरी, छवि सिंगारु मनहु एक ठोरी। सखी कहि प्रभु पद गहु सीता, करति न चरण परस अभिभीता। श्री राम के हाथों जब पल भर में शिव जी का धनुष टूट गया तो आकाश से पुष्प वर्षा होने लगी। पृथ्वी, पाताल तथा स्वर्गलोक में सुयश फैल गया कि श्री राम ने शिव का धनुष भंग करके सीता का वरण कर लिया है। देवलोक भी नृत्य गीत के स्वर से झंकृत होने लगे। सीता जी ने श्री राम के गले में जयमाला पहना दी। सखियां कह रही हैं, सीते, स्वामी के चरण छुओ। किंतु सीता से ऐसा करते नहीं बनता। उन्हें गौतम ऋषि की पत्नी अहल्या का स्मरण हुआया और वो मानो भयभीत हो गईं। सीता जी की अलौकिक प्रीति जानकर श्री राम मन ही मन मुस्काने लगे। किंतु उपस्थित राजाओं में से अनेक ईर्ष्या द्वेष से जल उठे। किसी ने कहा कि दोनों कुमारों को बांधकर सीता को छीन लो। हमारे जीते जी सीता को अन्य कैसे ब्याह सकता है? किंतु वास्तविकता तो ये थी कि वे गाल बजा रहे थे। उनका बल, प्रताप, वीरता, तेज सभी तो धनुष भंग होते ही लुप्त हो गए थे। उनकी ऐसी दुष्ट बुद्धि है, तभी तो उनके चेहरों पर कालिख पुत गई। राजाओं के दुर्वचन सुनकर लक्ष्मण के नेत्र लाल और भौहें टेढ़ी हो गईं। उसी समय धनुष भंग का निनाद सुनकर क्रोधी परशुराम वहां आ पहुंचे। गौतम तिय गति सुरति करी, नहीं परसति पग पानी। मन बिहसे रघुबंश समनी, प्रीति अलौकिक जानी।
तब सिय देखी भूप अभिलाखे, कूर कपूत मूड मन माखे। उठी उठी पहिरी सनाह भागे, जहाँ तह गाल बजावन लागे। लेहु छड़ाई सिय कह को, धरि बांधउन बालक दो। तोरे धनुष चाड़ नहीं सरई, जीवत अमई कुंवरी को बरई। जो विदेहु कछु करे सहाई, जीतहु समर सहित दो भाई। साधु भूप बोले सुनी बानी, राज समाज ही लाज लजानी। बलु प्रताप वीरता बढ़ाई, नाक पिनाक ही संग सिधाई। सोई सूरता की अब कहूँ पाई, हसी बुद्धि तो विधि मुँह मसिलाई। देखहु राम ही नयन भरी, तजी ईर्षा मधु को। लखन रोषु पावकु प्रबल, जानी सलभ जनि हो। बैनतेय बलि जिमि चहकागु, जिमि ससु चहे नाग हरि भागु। जिमि चह कुशल अकारण कोहि, सब संपदा चहे शिव द्रोही। लोभी लोलुप कल कीरति चहई, अकलंकता की कामी लहई। हरिपद विमुख परम गति चाहा, तस तुम्हार लालचु नर नाहा। कोलाहलु सुनी सिय सकानी, सखी लवाई गई जहरानी। राम सुभाय चले गुरु पाही, सिय सनेहु बरनत मन माही। रानी न सहित सोच बस सिया, अब धो विधि काह करनिया। भूप बचन सुनी हित उत कही, लखनु राम डर बोली न सकही। अरुण नयन भृगुटी कुटिल, चितवत नृपन सकोप। मनहु मत गजगन निरखी, सिंध की सोरही चोप। खर भरु देखी बिकलपुर नारी, सब मिली देहि महीपन गारी। ते अवसर सुनि शिव धनु भंगा, आयौ भृगुकुल कमल पतंगा।
देखी महीप सकल सकुचाने, बाज झपट जनु लवा लुकाने। गौरी शरीर भूति भल भ्राजा, भाल विशाल त्रिपुंड विराजा। शीस जटा शशि बदनु सुहावा, ऋषभस कछुक अरुण हुई आवा। भ्रुकुटी कुटिल नयन रिसराते, सहजहु चितवत मनहु रिसाते। वृषभ कंध उर बाहु विशाला, चारु जनेऊ माल मृग छाला। कटि मुनि बसन तून दुई बांधे, धनुसर कर कुठारु कल कांधे।